गर्दिशों गमों में घिरे हैं, खुशियां मनाए जा रहे हैं। गर्दिशों गमों में घिरे हैं, खुशियां मनाए जा रहे हैं। मौत एकदम मुंह पर खड़ी है, हमें के मुस्कुराए जा रहे हैं। उसको फुर्सत नहीं मिलती कि पलट कर देखे। वाह क्या बात है। उसको फुर्सत नहीं मिलती कि पलट कर देखे। हम ही दीवाने हैं, दीवाने बने रहते हैं। वाह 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 वाह। यादों का अंबार संभाल कर रखा है, तेरे लिए वो प्यार संभाल कर रखा है। मैं भी वही हूँ, तू भी वही है, फिर क्यों इस इश्क ने इतना बवाल कर रखा है। वो प्यार करे ना करे, मैं उसे अब भी प्यार करता हूँ। वो भले भूल चुकी है मुझे, मैं उसे हमेशा याद करता हूँ। और ये मेरा इश्क है या पागलपन खुदा जाने, वो किसी और से मिलके आती है और मैं उसके आने का इंतजार करता। कि गांव से हूँ गवार मत समझना, कि गांव से हूँ गवार मत समझना। सुंदर नहीं हूँ इतना, पर दिल का बेकार मत समझना। मोहब्बत तो बहुत करता हूँ तुझसे, पर जब तू रूठ जाती है तो मुझे मनाने का हुनर नहीं आता। और बार बार सुनना चाहता हूँ तेरी आवाज को, पर मुझे बात करने का बहाना बनाना नहीं आता। मेरी आंखों में जो तुम देख रहे हो वो कोई मामूली चिंगारी नहीं है। मेरी आंखों में जो तुम देख रहे हो ये बुज़दिलों वाली खुमारी नहीं है। और हमारे मोहल्ले में आकर हमें ललकार रहे हो, लगता है जान प्यारी नहीं है। कि तेरी नशीली आंखों में खोया बहुत हूँ मैं, तेरी मासूम गोद में भी सोया बहुत हूँ मैं। तेरे जाने का गम ये सूजी आंखें बताएंगी तुझे, तेरे जाने का गम ये सूजी आंखें बताएंगी तुझे। मैं कैसे बताऊं कि रोया बहुत हूँ मैं कैसे बताऊं कि रोया बहुत हूँ मैं। कई दिनों बाद आज ये मेरा दिल ये सोचकर ही रो दिया कि आखिर क्या पाना था मुझे ऐसा कि मैंने खुद को ही खो दिया। और अब क्या बताऊं क्या गुजरती है मेरे दिल पर, जब किसी और के हाथ तेरे बदन को छुआ करते हैं। और ये जमाना जालिमों से भरा हुआ है, ये लोग इतने अच्छे नहीं जितने ये दिखा करते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ये जमाना जालिमों से भरा हुआ है, ये लोग इतने अच्छे नहीं जितने ये दिखा करते हैं। खैर अब छोड़ो ये बातें, इन बातों में क्या रखा है। अल्लाह खुश रखे उसको, हम दिल से दुआ करते हैं। इश्क तेरे बाद किसी से हुआ ही नहीं, इश्क तेरे बाद किसी से हुआ ही नहीं। जिस्म लेकर आए थे बहुत, पर तेरी कसम किसी को छुआ ही नहीं। खामोशियां